Hello everyone, this is Aish Joshi and you are watching me on the channel of GYS. Wish you a very very good morning. So first of all, let me know you ki we are going to discuss today's the Hindu news analysis, and it is 22nd May, Friday here. This is the fourth phase of lockdown we are going through, and I hope you all are going good, you are safe, and I hope you all are doing well. You are taking your responsibility towards lockdown, or I can say COVID-19. So here, let's start today's news analysis, and please try to participate in comment section. Please try to participate in discussions. Please try to participate in our your Telegram channel, that is HUIS. And here we also have a website, that is of HUIS. So please go through it. You will definitely get good stuff at all. And here, as we all know, exams are on hand, I can say. Yeah, obviously it has been extended, but still we didn't get the date. And till that time, till that particular day, we got the maximum time, or I can say we got the good time, precious time to get revised and to get everything to get revised and learn at all. We can use this time in a good way, okay? So please try to utilize this time. Please try to use this time as much as possible and try to revise, try to learn, try to do everything whatever you can do, okay? And be updated. And for your updation, for your current affairs, I'm here only. So don't worry about it. We are going to discuss everything that are important, and all those topics that can be there in your exam paper. So we are here to discuss all these things. So be regular, be updated, and be safe. Okay, let's start today's analysis. The first news is Amphan kills 72 in West Bengal, brings life to a halt. Aapko pata hai ki Amphan, here it is a I can say disastrous name hai ye bahut zyada. West Bengal aur Odisha in kshetron mein paya gaya hai ye. This is a cyclone jo abhi hit kiya hai recently, before few I can say few hours jo hai isne affect kiya hai hamare West Bengal side ke area ko. West Bengal, Bangladesh, Odisha is side mein kafi effect dekhne ko mila hai is cyclone ka. Kareeb 72 log jo hai वो अपनी जान गवा बैठे हैं इस अम्फान साइक्लोन के कारण वेस्ट बंगाल में, और काफ़ी लाइव्स ऐसी हैं जो आकर होल्ड हो गई हैं. बहुत बुरी तरीके से हिट किया है वहाँ के लोगों को. ऑलरेडी हम लोग जो है, या हम कह सकते हैं सारे ही इंडियंस ले लीजिए, चाहे वर्ल्ड लेवल पे ले लीजिए, सारे ही लोग बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं कोविड-19 को. और उसी दौर में हमारे साथ में एक दूसरी घटना, इस साइक्लोन का घटित होना अपने आप में एक बहुत ही हिटिंग मोमेंट रहा है. ओके, सो डेथ्स भी जो है बहुत 8 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर बहुत अधिक मात्रा में. 72 इज़ अ बिग डेटा अकॉर्डिंगली, बिकॉज मैं आपको बता देती हूँ कि 16th मई को इस साइक्लोन का अलर्ट ऑलरेडी दिया जा चुका था. ओके, सो उसके बाद में काफ़ी सारा वर्क, काफ़ी सारा डिज़ास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड सारा जितना भी डिपार्टमेंट्स कर सकते थे, गवर्नमेंट कर सकती थी, वो सब कुछ किया गया है. और इतना सब कुछ प्रिकॉशंस और इतनी सारी प्री मैनेजमेंट, हम कह सकते हैं प्री प्लानिंग के साथ में सारी चीज़ें अरेंज करने के बाद भी 72 लोगों की डेथ हो जाना, या 72 लाइव्स का चले जाना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है. ओके, एंड बहुत बड़ा जो है ये साइक्लोन या डिज़ास्टर देखने को मिला, जो पहले अपनी लाइफ में आपने कभी नहीं देखा होगा. इवन ये स्टेटमेंट ममता बनर्जी का भी रहा है. ठीक है, सो बहुत सारे इश्यूज देखने को मिले, और आप बिल्कुल जो है जाइए इसके ऊपर, आप इसकी साइट पर जाइए, न्यूज़ साइट पर, जिससे कि यू विल गेट इट कि क्या क्या लॉसेस हुए हैं. आप बिल्कुल वीडियोस भी अरेंज हो चुके हैं अब तक यूट्यूब पर, जिसके अंदर डेली बेसिस पर जो है अपडेट दिया जा रहा है. हर एक घंटे बाद में अपडेट दिया जा रहा है इस साइक्लोन से रिलेटेड, और इसके कवर, इसके जो इफ़ेक्ट्स हुए हैं उन पूरे एरियाज़ को कवर किया गया है. ठीक है, सो यू शुड गो फॉर इट, एंड यू शुड नो कि कौन कौन सी एरियाज़ कवर किए हैं साइक्लोन ने, और कहाँ कहाँ पे कितने लॉसेस हुए हैं. ओके,
बट स्टिल आई कैन से काफ़ी लाइव्स बच गई है, काफ़ी हम कह सकते हैं बहुत जो बहुत कुछ बुरा हो सकता था उन सब से हम लोग बच गए हैं. एंड फॉर दिस थैंक्स टू IMD, थैंक्स टू ऑल द डिपार्टमेंट्स जो कि पिछले काफ़ी दिनों से वर्क कर रहे हैं इस फील्ड में, काफ़ी अपनी जान पर खेलकर जिन लोगों ने, रेस्क्यू टीम्स ने लोगों को बचाया है उन सबको भी बहुत बहुत धन्यवाद है, क्योंकि उन्होंने अपनी जान की परवाह किए बिना वहाँ के लोगों को बचाने की कोशिश की है. ओके सो नाउ लेट्स गो थ्रू द नेक्स्ट न्यूज़, दैट इज़ PLA ब्लॉकिंग इंडियन पेट्रोल्स इन लद्दाख सिक्किम सेज MEA. मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का ही कहना है कि PLA दैट इज़ पीपल्स लिबरेशन आर्मी इज़ ब्लॉकिंग इंडियन पेट्रोल्स इन. हमारा जो इंडिया का हम कह सकते हैं जो अति क्रमण नहीं कह सकते हम, मतलब पेट्रोल्स जो है हम लोग जहाँ पे स्टैंड कर सकते हैं या जो हमारा एरिया में जहाँ पे हम लोग इंडियंस जो है जहाँ पे अपना हिस्सा लेने की कोशिश कर रहे थे वहाँ पे उन्हें रोकने की कोशिश की गई, ब्लॉक की करने की कोशिश की गई PLA द्वारा. अब मैं आपको बता देती हूँ ये चाइना और इंडिया का वॉर है. इंडिया ने रिजेक्ट किया है चाइना के इस क्लेम को कि वो उनकी टेरिटरी में घुसना चाह रहे थे, अतिक्रमण करना चाह रहे थे, उसको जान पूछ के वहाँ पे होल्ड करना चाह रहे थे, वहाँ के एरिया को जो है अपने अंडर में करने की कोशिश की जा रही थी इंडिया के द्वारा. ऐसा जो है चाइना के द्वारा क्लेम किया गया लेकिन इंडिया ने इसे रिजेक्ट कर दिया. मैं आपको बता देती हूँ कि लद्दाख और जो सिक्किम की बॉर्डर है उस पर काफ़ी टाइम से जो है हमें डिस्प्यूट देखने को मिल रहा है, इवन काफ़ी सालों से मिल रहा है. 2017 में जैसा आपको पता होगा रिसेंट है ये डोकलाम इशू देखने को मिला था, उससे भी बड़ा इशू एट प्रेजेंट अभी हम लोग जो है देख सकते हैं यहाँ पे. और ये एक्चुअली एक पर्टिकुलर एरिया है जहाँ पे चाइना और इंडिया के बीच में एक म्यूचुअल जो है अंडरस्टैंडिंग के साथ में ये कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था कि ये म्यूचुअल प्लेस है, वेन एवर वी वॉन्ट टू यूज़ इट हम लोग ले सकते हैं, चाहे इंडिया हो चाहे चाइना हो. ठीक है, कोई पर्टिकुलर किसी का हक नहीं है वहाँ पे, बट स्टिल चाइना ने अभी कुछ टाइम पहले ही जैसे डोकलाम इशू कह सकते हैं हम, वहाँ पे रोड बनाना या वहाँ पे हम कह सकते हैं और भी कई सारे आधिकारिक जो है स्टेप्स उठाने की कोशिश की, बट दैट वाज नॉट प्रैक्टिकली जो लीगल है ना, क्योंकि जैसा कि हमारी म्यूचुअल हमारे बीच में हुई थी, हमारे बीच में म्यूचुअल जो कंसेंट था उसके अकॉर्डिंग हम लोग किसी भी एरिया जो उस क्षेत्र में आता है, किसी भी पर्टिकुलर जो वे आता है उस क्षेत्र उस एरिया के अंदर, वहाँ पे कोई भी कंट्री अपना वर्चस्व स्थापित नहीं करेगी. दिस इज़ अ म्यूचुअल प्लेस वेयर वी कैन विच वी कैन यूज़ फॉर आर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग और म्यूचुअल कंसेंट. ओके सो इसके ऊपर अभी रिसेंट जो है इंडिया की कुछ एक्टिविटीज़ के बेसिस पर चाइना ने उन्हें क्लेम किया है एंड अगेन इंडिया ने उन्हें रिक्लेम किया है. तो इस तरह की घटनाएं, इस तरह का डिस्प्यूट जो है दोनों देशों के मध्य देखने को मिल रहा है. इवन ये पीक पर है, मैं आपको बता देती हूँ कि अब तक जितने भी डिस्प्यूट्स चाइना और इंडिया के बीच में हुए हैं या हमने जो डोकलाम इशू देखा था वो भी अपने पीक पर था, बट अभी जो चल रहा है इशू, अभी जो डिस्प्यूट चल रहा है वो और भी ज़्यादा लेवल को, हाई लेवल का है, बहुत ज़्यादा लेवल पे वो उसे क्या कह सकते हैं क्रॉस कर रहा है. ठीक है, अपनी जो लिमिटेशंस है उसे क्रॉस करते हुए इस तरह का डिस्प्यूट्स चल रहे हैं दोनों के बीच में. सो लेट्स सी हमें क्या रिजल्ट्स आके देखने को मिलते हैं LAC से रिगार्डिंग या LAC से रिलेटेड जो भी हम कह सकते हैं जो डिसीजंस आते हैं या इंटरनेशनल लेवल पे जाता है या आपसी उसके ऊपर सुलझाया जा सकता है इसे. तो देखते हैं क्या म्यूचुअल क्या अंडरस्टैंडिंग क्रिएट होती है चाइना और इंडिया की मिनिस्ट्रीज़ के बीच में या उनकी अथॉरिटीज़ के बीच में. ओके सो द नेक्स्ट न्यूज़ इज़ गवर्नमेंट अनाउंसेस प्राइस रेंज बेस्ड ऑन ड्यूरेशन ऑफ फ्लाइट्स. मैं आपको बता देती हूँ कि फ़्लाइट्स जो है इंटर स्टेट फ़्लाइट स्टार्ट कर दी गई है, इंटरनेशनल लेवल पे फ़्लाइट्स अभी नहीं स्टार्ट की जाएगी ऐसा गवर्नमेंट का कहना है. गवर्नमेंट ने ये अनाउंस किया है कि इंटर स्टेट फ़्लाइट्स आर गोइंग टू बी अरेंज एंड उनके जो प्राइजेज़ होंगे वो अकॉर्डिंगली होंगे, अकॉर्डिंग टू ड्यूरेशन होंगे. आई मीन जिस ड्यूरेशन जिस पर्टिकुलर प्लेस टू प्लेसेस के डिफरेंस को कवर करने में कुछ कम समय लग रहा है वहाँ के चार्जेस उसके अकॉर्डिंग होंगे. जहाँ ज़्यादा समय में कोई डिस्टेंस कवर कर रही है फ़्लाइट तो उसके चार्जेस अकॉर्डिंग टू दैट होंगे. ओके सेवन स्लैब्स उन्होंने
आई कैन से कि गवर्नमेंट ने जो है अनाउंस किया है 7 स्लैब्स, दैट इज़ A to G, ABC, DEF and G। ओके, सो आप यहाँ देख सकते हैं पूरा डेटा दे रखा है, यहाँ पे पूरी टेबल दे रखी है कि मिनिमम फेयर जो है ए सेक्टर का 2000 होगा और मैक्सिमम फेयर जो है 6000 होगा। तो इस तरीके से अकॉर्डिंग टू द डिस्टेंस ड्यूरेशन, हम कह सकते हैं कि डिस्टेंस के बेसिस पे कितना ड्यूरेशन कैरी कर रही है या कितना ड्यूरेशन जो है कवर कर रहा है, कितना टाइम कवर कर रही है फ्लाइट एक से दूसरी जगह पहुंचने में, उसको जो है अकॉर्डिंगली उस एडजस्ट करते हुए 7 स्लैब्स बनाए गए हैं गवर्नमेंट द्वारा, और उसी के बेसिस पर जो है फ्लाइट्स के चार्जेस लिए जाएंगे, प्राइजेस जो है कैरी किए जाएंगे। ठीक है, सो लेट्स सी व्हाट विल हैपन, आई मीन कितना ग्रो कर पाते हैं हम इस वे में, या हम कह सकते हैं कि फ्लाइट्स वे में, एयरवेज में इंडिया जो पूरी तरीके से ठप जा चुकी है, पूरी तरीके से डाउनफॉल हो चुकी है, वो कितना अप होल्ड कर पाती है, कितना अपग्रेड कर पाती है खुद को, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलेगी। ठीक है, नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं एडिटोरियल सेक्शन को। ओके, सो देखिए फर्स्ट जो न्यूज़ आज का जो एडिटोरियल सेक्शन का जो फर्स्ट आर्टिकल है वो है लॉकडाउन हैज़ हाईलाइटेड स्टार्क इनइक्वालिटीज़। देखिए ये टॉपिक वी आर नॉट गोइंग टू टेक इट बिकॉज इट इज़ नॉट दैट मच इम्पॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नहीं होता है ये हमारे लिए। क्यों? क्योंकि ये कहीं ना कहीं पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स या कहीं ना कहीं ऐसे व्यूज़ को कैरी करता है जो समवेयर जो है हम कह सकते हैं कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट करते हैं, है ना। अकॉर्डिंग टू दिस आर्टिकल जो जोया हसन जो कि और एडिटर हैं इस पर्टिकुलर आर्टिकल की, उनका ये कहना है कि सरकार जो है वो वेलफेयर के रास्ते पर ना चल के वेलफेयर वेज पर ना जाकर और प्राइवेटाइजेशन करते हुए एक अलग वे पर जो है लोगों को एनकरेज कर रही है। मतलब प्राइवेटाइजेशन को एनकरेज करना इज़ नॉट दैट मच इम्पॉर्टेंट जितना हमें वेलफेयर स्टेट की ज़रूरत है, वेलफेयर एसोसिएशंस की ज़रूरत है, वेलफेयर स्टेप्स की ज़रूरत है गवर्नमेंट के, ऐसा जो है यहाँ इन मैम का कहना है, जोया हसन मैम का। एंड समवेयर इट इज़ करेक्ट बट वी आर नॉट गोइंग टू टेक इट बिकॉज इट इज़ नॉट दैट मच इम्पॉर्टेंट। ओके, सो लेट्स टेक द नेक्स्ट न्यूज़, दिस इज़ द कीपिंग द पीस। वॉट इट इज़, इंडिया एंड चाइना मस्ट एंड टेंशंस ऑन दी बॉर्डर बाई क्लैरिफाइंग दी LAC। मैं आपको बता देती हूँ LAC दैट इज़ लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। यहाँ पे जो है 4 इंसिडेंट्स हुए हैं और उसी के साथ में पिछले एक हफ्ते से काफ़ी गर्मा गर्मी बनी हुई है इंडिया और चाइना के बॉर्डर के बीच में, और काफ़ी सारी हाईएस्ट लेवल पे टेंशंस देखने को मिली है। जैसे कि मैंने आपको बताया था डोकलाम्स इशू हुए थे, डोकलाम स्टैंड ऑफ इशू हुआ था दैट वॉज इन 2017, तो उससे भी ज़्यादा टेंशन जो है इन दिनों देखने को मिल रही है अभी हाल ही में। ओके, इन द 3 ईयर्स सिंस बोथ साइड्स हैव बीन डन रिमार्केबली की वेल टू कीप दी पीस। देखिए अभी पिछले 3 सालों में अगर हम बात करें तो बहुत मैक्सिमम लेवल पे दोनों साइड्स ने, चाहे हम चाइना की बात करें चाहे इंडिया की, काफ़ी बहुत रिमार्केबली वर्क किया है शांति स्थापित करते हुए, बहुत आगे तक गए हैं दोनों स्टेट्स, दोनों कंट्रीज। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी एंड प्रेजिडेंट शी जिनपिंग बोथ एग्रीड डिफरेंसेस शुड नॉट बी अलाउड टू एक्सलेट इन टू डिस्प्यूट्स। ये कहना चाह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और जिनपिंग दोनों का ही ये कहना था, दोनों ने इस चीज़ को एग्री कर लिया था कि डिफरेंसेस जो है वो हम क्रिएट नहीं करेंगे इन डिस्प्यूट्स के कारण, हम कॉमन म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ में आगे बढ़ेंगे शांति बनाए हुए। ठीक है, और एक क्लियर जो है उन्होंने ये भी दोनों मिलिट्रीज़ को जो है आपस में जोड़े रखने के लिए कुछ प्रोटोकॉल्स भी जो जारी किए थे, सच एज दोज एग्रीड टू इन 2005 एंड 2013, जो ऑलरेडी 2005 और 2013 के अंदर जो एग्रीमेंट्स हुए थे उस पर दोनों, जो प्रोटोकॉल जारी किए गए थे उस पर दोनों मिलिट्रीज जो है वो अपना म्यूचुअल कंसेंट शो कर चुकी थी। दीज रेगुलेट दी एक्टिविटीज ऑफ ट्रूप्स इन दी कंटेस्टेड जोन्स दैट लाई इन बिटवीन बोथ साइड्स। दोनों साइड्स के बीच में जो कंटेस्टेड जोन आता है उस पर जो है ये एक्टिविटीज़ हुई है जो रिसेंटली देखने को मिली है। LAC से रिलेटेड आर्मी चीफ जनरल मनोज रवाने, सॉरी नरावने, वाइजली सॉट
to cool the temperature with this May 14 statement. May 14 को अपने जो statement के through उन्होंने दोनों क्षेत्रों के दोनों countries के बीच में बहुत wisely जो है matter को handle करते हुए शांति स्थापित करने की कोशिश की. China has unhelpfully raised them. लेकिन China ने भी उनको बिल्कुल unhelpfully जो है उन्हें raise करने की कोशिश की है. 19th May को its foreign ministry accused the Indian army of attempting of unilaterally change the status of the LSE. The standoff in Ladakh appears to have been triggered by China moving in troops to obstruct road construction activity by India. ऐसा चाइना का कहना है कि लद्दाख में जो है इंडिया के द्वारा LSE एरिया के अंदर जो है रोड कंस्ट्रक्टिंग एक्टिविटीज की जा रही है जिसे इंडिया के द्वारा रिजेक्ट अच्छा जो रोड कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटीज़ की जा रही थी उसके तहत जो है ये ऑब्जेक्शन उठाया गया है. लास्ट ईयर इंडिया कंप्लीटेड दी डरबुक श्योक दौलत जिसे कहते हैं दौलत बेग ओल्टी दैट इज़ DBO रोड विच कनेक्ट्स ले टू दी काराकोरम पास. काराकोरम पास को ले से कनेक्ट करने वाली इंडिया ने ये जो एक DBO रोड है उसे कंप्लीट किया था. ये कनेक्ट करने का काम करती है ले और काराकोरम पार्ट को है ना काराकोरम पास को. इंडिया ऑल्सो मेंटेन्स अ की लैंडिंग स्ट्रिप्स और एट DBO एट 16,000 feet. 16,000 feet पर DBO ने एक की लैंडिंग स्ट्रिप भी जो है मेंटेन की है इंडिया ने. द बॉर्डर कनेक्ट सॉरी कंटेक्स्ट ऑफ द फॉर द टेंशंस इन द चेंजिंग डायनामिक अलोंग द LSE इंडिया हैज़ बीन अपग्रेडिंग इट्स रोड्स एज इट प्लेस कैचअप विद चाइना ऑलरेडी एंजॉइंग एन एडवांटेज इन बोथ टेरेन एंड स्ट्रक्चर. देखिए इंफ्रास्ट्रक्चर और ले लें या और भी क्षेत्रों में सारे ही क्षेत्रों में चाइना कहीं ना कहीं पॉजिटिवली सब कुछ गेन करने की कोशिश कर रहा है और इंडिया उसे कॉपरेट कर रहा है इन सारी चीज़ों में. बट स्टिल जब छोटी मोटी एक्टिविटीज जब हमारे द्वारा की जाती है तो उसके अंदर चाइना द्वारा इस तरह के क्वेश्चन मार्क्स पुटअप करना अपने आप में एक एग्रेसिव एक्शन है और कहीं ना कहीं अंडरस्टैंडिंग को ब्रेक करने की कोशिश की जाती है. काफ़ी सारे ऐसे हम कह सकते हैं स्टेप्स हैं जो चाइना द्वारा लिए गए हैं अभी पिछले कुछ सालों में जो कि अपने आप में काफ़ी इशू क्रिएट करने वाले मैटर्स थे. बट स्टिल वी हैंडल द सिचुएशंस विथ अ वेरी काम मैनर यू नो इन जस्ट वेरी काम मैनर. बट स्टिल चाइना के द्वारा इस तरह के स्टेप्स लेना चाइना द्वारा इस तरह की गतिविधियों को से रोष का प्रदर्शन करना अपने आप में इंडिया के अंदर भी एक क्वेश्चन मार्क खड़ा करता है कि क्या हमारी जो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग या म्यूचुअल जो हमारे बीच में जो भी एग्रीमेंट्स होते हैं उससे रिलेटेड जो इंडिया के ओपिनियंस रहते हैं क्या वो सही है या गलत है ना. एंड नाउ लेट्स टेक इंडिया हैज़ बीन अपग्रेडिंग इट्स रोड as it plays catch up with China already enjoying an advantage in both terrain. देखिए already infrastructure ले लीजिए चाहे terrain part ले लीजिए India से ज़्यादा काफ़ी सारी चीज़ें already China जो है बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं बहुत सारे ऐसे advantage है जो already China gain कर रहा है उस way पर LSE के उस पर्टिकुलर एरिया में. बट स्टिल अब चाइना का इस तरह का क्वेश्चन मार्क इंडिया के मैटर पे पुटअप करना अपने आप में एक क्वेश्चन मार्क खड़ा करता है कि क्या वो एकाधिकार चाहता है चाइना क्या एकाधिकार का की पॉलिसी को अपनाने की कोशिश कर रहा है या फिर हमें जो है उन फैसिलिटीज़ को यूज़ करने से रोक रहा है. ठीक है सो लेट्स सी क्या हमारी इमीडिएट जो प्रायोरिटी है वो ये है कि हम एट प्रेजेंट इससे पीछे हटते हुए और इस चैनल को लीव कर दें बिकॉज देखिए काफ़ी सारे इश्यूज क्रिएट हो चुके हैं LSE को लेकर चाइना और हमारे बीच ऑलरेडी बहुत सारे इश्यूज COVID-19 और LSE को लेकर चल रहे हैं. तो इस क्षेत्र में इस दौरान इस तरह का इश्यूज क्रिएट होना इस तरह के कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट करना अपने आप में समझदारी नहीं होगी. सो क्लैरिफाइंग द LSE में इवन प्रोवाइड अ फ्रेश इम्पेटस ऑफ और सॉरी टू द स्टॉल्ड बाउंड्री टॉक्स अबाउट द स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव्स Beyond the posturing, both sides know a final statement settlement will ultimately have to use the LSE as a basis with only minor adjustment. ये चीज़ दोनों को पता है दोनों ही जो इन कंट्रीज़ है दोनों को ही ये
चीज़ें क्लियर हैं कि वी आर गोइंग टू द पर्टिकुलर सेटलमेंट. हमें अल्टीमेटली लास्ट स्टेप जो होगा हमारा, लास्ट अंडरस्टैंडिंग जो होगी वो स्टॉप करेगी सेटलमेंट पर आकर, है ना. तो एक छोटे मोटे कुछ माइनर एडजस्टमेंट करते हुए हम यहाँ पे सेटलमेंट की कोशिश की करेंगे या की जाएगी हमारे द्वारा. सो ये ओनली एक सेटलमेंट आकर के यहाँ पे रुकेगा LLC पर. सो ये हमारी ज़रूरत है कि हम एट प्रेजेंट शांति को कायम रखते हुए कुछ म्यूचुअल जो है अंडरस्टैंडिंग को कैरी करते हुए म्यूचुअल डिसीजंस लें, ठीक है. सो लेट्स गो थ्रू द नेक्स्ट आर्टिकल, दैट इज़ अ डबल डिज़ास्टर. देखिए ये बात की गई है अम्फान जो कि रिसेंटली वेस्ट बंगाल में हिट किया है, जो साइक्लोन ने उसकी और COVID-19 की. जैसे कि आप सभी को पता है हम लोग डबल डिज़ास्टर कैरी कर रहे हैं. हमारा एक डिज़ास्टर हमारे सामने ऑलरेडी था, दैट वाज COVID-19, जिससे हम निपटने की पिछले 2-3 महीने से काफ़ी कोशिश कर रही है हमारी सरकार भी, हम लोग भी काफ़ी कोशिश कर रहे हैं. तो उसी बीच में एक नया डिज़ास्टर कैरी करना, नया डिज़ास्टर का आना अपने आप में एक बहुत बड़ा जो है कॉम्प्लिकेशन क्रिएट करता है, ठीक है. द ट्रेल ऑफ डेथ एंड डिवास्टेशन दैट साइक्लोन अम्फान हैज़ लेफ्ट इन वेस्ट बंगाल एंड उड़ीसा डिमॉन्स्ट्रेट्स वंस अगेन अ फ्रिगाइल स्टेट ऑफ ईस्टर्न कोस्टल स्टेट्स ड्यूरिंग द स्टॉर्म सीजन. देखिए बहुत ज़्यादा डिवास्टेशन, डेथ जो है ये फॉर्म करके गया ये साइक्लोन, चाहे वेस्ट बंगाल ले लें चाहे उड़ीसा. तो एक बार फिर से हम सब बहुत झकझोर कर रख दिया है उस क्षेत्र के लोगों को, इवन पूरे इंडिया को इस साइक्लोन ने, ठीक है. एटलीस्ट 72 लोगों की अब तक डेथ हो चुकी है और कोलकाता में तो काफ़ी मिलियंस ऑफ पीपल को जो है पैरालाइज्ड, या हम कह सकते हैं पैरालाइज्ड मतलब एक नॉर्मल लाइफ को पैरालाइज कर दिया है, नॉट फिजिकली पैरालाइज लेकिन उनकी नॉर्मल लाइफ जो है उनको पैरालाइज कर चुका है ये साइक्लोन. सो दैट अम्फन वुड बी अ टेरेबल डिजास्टर वॉज एंटिसिपेटेड, बट इवन विथ रिलायबल फोकास्ट इट ऑफ इट्स मूवमेंट सिंस May 16th. एंड जैसा कि देखिए मैंने आपसे डिस्कस किया था, इस आर्टिकल को पूरा रीड करने की ज़रूरत नहीं है बिकॉज सारी वही चीज़ों को यहाँ पर डिस्कस किया गया जो मैं ऑलरेडी आपसे ऑलरेडी कर चुकी हूँ स्टार्टिंग में. देखिए अकॉर्डिंग टू दिस आर्टिकल बहुत सारे ऐसे मेजरमेंट्स थे जो हम मेजर्स फॉलो कर रहे थे किससे, इस साइक्लोन से निपटने के लिए, बचने के लिए. केंद्र सरकार और राज्य सरकारें अपने आप में काफ़ी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ में आगे बढ़ती हुई इन सारी प्रॉब्लम्स को फेस करने के लिए, साइक्लोन को फेस करने के लिए काफ़ी सारे जो है मापदंड अपना रही थी, जो कि 16 मई से अब तक काफ़ी सारे जो है स्टेप्स लिए गए थे सरकारों द्वारा. बट स्टिल उसके बाद भी, इसके हिट करने के बाद जो नुकसान देखने को मिल रहा है, या जो हम कह सकते हैं इश्यूज़ या कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिल रहे हैं इन स्टेट्स में, तो ये ज़रूरत है हमारी और केंद्र सरकार की कि वो राज्य सरकारों के साथ में मिलकर उन पर्टिकुलर एरियाज़ में जो फूड फैसिलिटीज़ और हम कह सकते हैं कि जो बेसिक जो नीड्स हैं उन लोगों की, फूड सप्लाई या फिर मेडिकल सप्लाईज, ये सारी चीज़ों को. देखिए जो लाइफ डैमेजेस हुए हैं उनको तो हम लोग नहीं वापस ला सकते हैं, बचा नहीं सकते, बट हाँ आने वाले टाइम में भूख या मेडिकल फैसिलिटीज़ या हंगर, जिसे हम कह सकते हैं हंगर मेडिकल फैसिलिटीज़, या और भी जो दूसरे इश्यूज़ इस साइक्लोन के कारण जो इफ़ेक्ट हुए हैं, उससे किसी भी अन्य व्यक्ति की जान नहीं जानी चाहिए. ये कोशिश केंद्र सरकार व राज्य सरकारों को करनी होगी और ये अपने आप में एक चैलेंज है कि कैसे हम इन हज़ारों लोगों को वापस से शेल्टर प्रोवाइड करवाते हैं, कैसे इन्हें एक प्रॉपर जो ऑलरेडी COVID-19 से के दौर में जो एक सिक्योरिटी मेजर्स जो चल रहे हैं, गाइडलाइंस चल रही है सोशल डिस्टेंसिंग एंड ऑल, तो इस पर्टिकुलर एरिया में जहां ऑलरेडी काफ़ी सारे डिज़ास्ट्रस चीज़ें हो चुकी है, काफ़ी हिट कर चुका है साइक्लोन इस पर्टिकुलर एरिया को, तो उस कंडीशन में कैसे इन सिक्योरिटी मेजर्स या सोशल डिस्टेंसिंग या अन्य जो COVID-19 से रिलेटेड है उन सब मेजर्स को फॉलो करते हुए कैसे वहाँ के लोगों को इससे बाहर निकाला जा सकता है, कैसे वो इन सारी प्रॉब्लम्स को फेस करते हुए आगे बढ़ स्ट्रांगली आगे बढ़ने के लिए उन्हें एनकरेज किया जाता है, और इसमें सरकार व राज्य सरकार और केंद्र सरकार का बहुत बड़ा योगदान सिद्ध हो सकता है ना. सो इट इज़ आवर ड्यूटी, इट इज़ अ चैलेंज
The challenge is to provide prefabricated facilities for safe shelter in outlying areas. जो areas काफ़ी affect हुए हैं, जो outlying areas हैं, उनमें कैसे food securities या हम कह सकते हैं facilities provide, safe shelters provide करवाए जाते हैं, ये एक सबसे बड़ा challenge सामने आता है. सच एज सुंदरबन, सुंदरबन एरिया जो है वहाँ पे कैसे शेल्टर्स प्रोवाइड करवाए जाएंगे एंड कैसे जो है सेल्फ सॉल्यूशन के बेसिस पर सोलर प्लांट को यूज़ करते हुए कम्युनिटीज़ को मोबालाइज किया जाएगा. ये सारी जो है, ये सारी कॉम्प्लिकेशन, ये सारे इश्यूज़ जो है, ये हमारे लिए एक कह सकते हैं कि एक ऐसा टाइम है जो कि हमें बहुत कुछ सिखाता है, चाहे वो मैनेज करने से लीजिए और चाहे अपनी पास्ट की कुछ गलतियों से लीजिए, है ना. और हो सकता है इससे ज़्यादा और भी काफ़ी सिक्योरिटी मेजर्स को फॉलो किए जा सकते थे, काफ़ी सारी जो है ऐसे स्टेप्स हैं, और भी कुछ स्टेप्स हैं. देखिए, राज्य सरकार और केंद्र सरकार की बहुत एफर्ट्स के बाद भी 72 या हम कह सकते हैं 72 जानों का जाना अपने आप में एक बहुत बड़ा डेटा कैरी करता है ना. सो ये कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं हमारी कमी है, सरकार की योजनाओं में कमी के कारण हुआ है, चाहे कुछ भी हुआ है. अच्छा, साइक्लोन कोई छोटा मोटा साइक्लोन नहीं था, काफ़ी डिज़ास्ट्रस जो है साइक्लोन था और काफ़ी लॉस कर देने वाला था. तो उस कंडीशन में काफ़ी सारे मेजर्स सरकार काबिले तारीफ़ है जो कि सरकार द्वारा अपनाए गए और काफ़ी सारे ट्रूप्स या हम कह सकते हैं क्र्यूज जो है वहाँ पे वर्क कर रही थी इस डिज़ास्टर से निपटने के लिए. उन्होंने भी अपने आप को बहुत हाईएस्ट लेवल पे जो है उस पर्टिकुलर एरिया में तैनात करते हुए, पर्टिकुलर खुद ने काफ़ी प्रॉब्लम्स को फेस करते हुए इन सारे लोगों की जान बचाई है. 72 के अलावा जितने भी लोग आज बच निकले हैं, तो वो सब सरकार और जो हम कह सकते हैं क्र्यू जो है, जो कि इस क्षेत्र में कार्य कर रहे थे, उन सारे जो मेंबर्स या उन सारे ग्रुप्स या उन सारे लोगों को मिलाकर ये जॉइंट एफर्ट्स से ही हम सबको बचा पाए हैं. अब हमारे सामने ये जो प्रॉब्लम्स आके खड़ी होती है कि हम कैसे आने वाले टाइम में अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को अपनी कैपेबिलिटीज़ के बेसिस पर बियर करते हुए कैसे हम फिर से अब वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, इन क्षेत्रों को ऊपर लाने की, स्पेशली वेस्ट बंगाल की बात करेंगे, तो कैसे हम इन्हें वापस जो है ऊपर लाने की, वापस अपनी नॉर्मल कंडीशन में लाने के लिए कैसे इन्हें हेल्प कर सकते हैं और कैसे इन्हें अपग्रेड करवाने की कोशिश कर सकते हैं, ठीक है. सो ये आर्टिकल यही सारी चीज़ें कवर कर रहा था. इसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल जो आता है वो है अ वायोलेशन ऑफ राइट फाउंड बट नो रेमेडी गिवन. देखिए, मैं आपको बताती हूँ, जम्मू कश्मीर में 4G इंटरनेट को लेकर जो है जो बैन कर दिया गया था, वायोलेशन ऑफ राइट्स का मुद्दा सामने आया था कि वहाँ पे 4G इंटरनेट प्रोवाइड नहीं हो रहा था एंड 2G हो रहा था पहले, फिर शायद 3G भी प्रोवाइड करवा दिया गया था. तो इन सब के चलते वहाँ के लोगों का ये दावा है कि ये एक राइट जो है, हमारा अधिकार जो है उसका वायलेशन हो रहा है यहाँ पे, उसे वायलेट करने की कोशिश की जा रही है और जो कि बिल्कुल बर्दाश्त के काबिल नहीं है. उन्होंने जो है हम कह सकते हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी जम्मू कश्मीर के गवर्नमेंट द्वारा वहाँ पे जो है रिट फाइल की गई थी, बट स्टिल सुप्रीम कोर्ट ने उसे फाइल नहीं किया, उस इशू को बिल्कुल भी कंसिडर नहीं किया. तो अपने आप में ये भी एक वायलेशन ऑफ राइट है, ठीक है. पहले तो उन्हें आम जो अन्य जो राज्य हैं, जो जिन तरह की फैसिलिटीज़ को कैरी कर रहे हैं, वो फैसिलिटीज़ जम्मू कश्मीर में नहीं प्रोवाइड करवाना अपने आप को उससे अलग करता है. और उसी के साथ में उसके बाद भी बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज़ होती है जिसे एक पर्टिकुलर हम कह सकते हैं वे में ले जाया जाता है, जैसे सुप्रीम कोर्ट का फाइल ना करना जम्मू कश्मीर के इस रेट को. अपने आप में ये भी एक बहुत बड़ा स्टेप था जिससे कि उनके अधिकार, ये भी एक अधिकार है राज्य का कि वो अपने स्तर पर रेट फाइल कर सकता है सुप्रीम कोर्ट में, बट स्टिल सुप्रीम कोर्ट का उसे एक्सेप्ट ना करना या कंसीडर ना करना अपने आप में एक बहुत बड़ा स्टेप है जो कि मैं नहीं कह सकती कि काबिल तारीफ़ है, बट स्टिल वी कैन से कि वी शुड वर्क ऑन इट. हम एक ऐसा राज्य जिसे बाद में हमसे जोड़ा गया है, या हम कह सकते हैं बाद में हमें एक नॉर्मल सी, हम जानते हैं नॉर्मल सी लाने में काफ़ी टाइम लगेगा, बट स्टिल काफ़ी सारे ऐसे एक्शंस हैं जिससे हम ये नॉर्मल सी ला सकते हैं. अब हम खुद से अगर उन स्टेप्स को, उन सारे जो हम कह सकते हैं जो स्टेप्स के थ्रू हम वापस नॉर्मल सी ला सकते हैं या जम्मू कश्मीर को अपना एक इंटीग्रल
पार्ट शो कर सकते हैं, तो उसके लिए हमें खुद को कोशिश करनी होगी, हमें सरकार को प्रयास करने होंगे कि वो ऐसा कोई स्टेप ना ले जिससे उन राज्यों को उन क्षेत्र के लोगों को ये ना लगे कि हम लोग उनके साथ में कुछ गलत करें या वो हमारा एक हिस्सा नहीं है, है ना। सो इस तरह की ये जो कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट हो रहे हैं उस पर है ये आर्टिकल कि उनके अधिकारों का हनन होना, उसके बाद में उस पर कोई कार्यवाही ना होना अपने आप में एक आक्रोश दे देने वाली, आक्रोश जताने वाली घटना है। ठीक है, नाउ अब मैं आपको बता देती हूँ, हमने आज के सारे आर्टिकल्स जो इम्पॉर्टेंट थे उन्हें डिस्कस किया, और भी कई सारे आर्टिकल्स हैं, सो यू शुड गो फॉर इट। हम लोग एक न्यूज़पेपर में इतना ही कैरी कर पाएंगे, इवन दैट्स आई एम नॉट दैट मच वेल, सो हम इससे ज़्यादा जो है डिस्कशन ले भी नहीं पाएंगे यहाँ पे। बट स्टिल, जैसा कि आप सभी को पता है, हम डेली बेसिस पे कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को डिस्कस करते हैं, तो मैं आपसे जो है आपको एक इम्पॉर्टेंट आर्टिकल जो है यहाँ पे देती हूँ, एक इशू, एक टॉपिक देती हूँ मैं आपको, जिसको आपको मुझे बताना है कि क्यों न्यूज़ में है, क्या इम्पोर्टेंस है उसकी, उसके बारे में आप मुझे बताएंगे। ठीक है, देखिए, एक गांव है राजस्थान का जो अपने आप में काफ़ी इम्पोर्टेंस कैरी करता है और काफ़ी न्यूज़ में है पिछले काफ़ी दिनों से, तो उससे रिलेटेड हम यहाँ डिस्कस करेंगे और आप मुझे बताएंगे। ये देखिए, पिड़ावा जो कि अपने आप में एक बहुत सक्सेसफुल, हम कह सकते हैं, हेराल्ड के रूप में सामने आया है, आप मुझे बताएंगे क्या स्पेशलिटी है इसकी, और क्योंकि अभी COVID-19 से निपटने के लिए बहुत अच्छा एग्जाम्पल पेश किया है इसने, लेकिन उसके अलावा भी कुछ इम्पोर्टेंस कैरी करता है ये, तो आप मुझे बताएंगे पिड़ावा जो है राजस्थान का उसके बारे में। ठीक है, काफ़ी मैं आपको बता देती हूँ इम्पोर्टेंस कैरी करता है, जो कि ये जो आर्टिकल है, ये आर्टिकल अपने आप में इम्पॉर्टेंट हो जाता है, काफ़ी क्वेश्चंस कैरी करता है ये इसके अंदर से। ठीक है, सो मैं आपको ये क्वेश्चंस हमारे टेलीग्राम चैनल पे, दैट इज़ अचीव IAS, उस पर मैं आपको प्रोवाइड करवाऊँगी, और इससे रिलेटेड जो है क्वेश्चंस को आप आंसर भी करेंगे, जिससे कि आपको पता चलेगा कि आप कितना, किस लेवल पे क्वेश्चन आंसर जो है, या हम कह सकते हैं किस लेवल पे अपनी प्रिपरेशन कैरी कर रहे हैं न्यूज़पेपर की। ठीक है, सो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पिड़ावा के बारे में बताएंगी। ठीक है, इसके अलावा और भी जितने भी आर्टिकल्स हमने डिस्कस किए हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चंस, जो कि रिवीजन क्वेश्चंस या रिवीजन नोट्स टाइप जो है स्टफ़, आपको आज शाम को 5 से 6 के बीच में आपके हमारे टेलीग्राम चैनल दैट इज़ अचीव IAS उस पर प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। ओके, थैंक्स फॉर बींग विथ मी, बाय बाय, टेक केयर, हैव अ ग्रेट डे।